काम था। मैं जब भी मतलब घर में होता था तो मुझे छींकें आती रहती थी, ज़ुकाम मतलब भी मैं घर की जो बास्केट है ना वो मतलब ज़्यादातर मेरे ज़ुकाम से फिल होती थी। तो इस जो मेरा आते जिस दिन पाकशाल की इबादत थी उस दिन सर था कि आप प्रे करो या ज़ुकाम लहू गया था उस दिन मैंने प्रे की कि या खुद हर तरह की बुरी जो ज़ुकाम की है और जो खांसी की ये जाए। तो उस दिन मैंने लहू को पिया और मैंने शिफा पाई। अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अब मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ।